हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल VRL फैक्ट्स में। लेट्स टॉक अबाउट द फास्टेस्ट विंडस्टॉर्म एवर रिकॉर्डेड। साल 1996 में ओलिविया नाम का एक तूफान ऑस्ट्रेलिया के बैरो द्वीप के तट पर इतनी तेजी से टकराया कि उसने एक अविश्वसनीय रिकॉर्ड तोड़ दिया। द वेदर चैनल की एक रिपोर्ट के अनुसार उस तूफान ने ऐसे तेज हवा के झोंके का उत्पादन किया जिसकी रफ्तार 407 किलोमीटर प्रति घंटे की थी, और उस तूफान ने साल 1934 में माउंट वाशिंगटन, न्यू हैम्पशायर में आए 370 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार वाले तूफान का रिकॉर्ड तोड़ दिया।